सिलीशिया में है कि जुबान पे गाउटी कैरेक्टर की इन्फ्लेमेशन, दिस इज ए न्यू क्वाइंड फ्रेज, गाउटी इन्फ्लेमेशन जुबान पर। कभी आपने नोट किया कभी? यानी जुबान का कोई हिस्सा उस तरह दुखता है जिस तरह गाउट हो जब हरकत में आता है, और उसके ऊपर इन्फ्लेमेशन भी होती है, और कुछ मालूम होता है डिपॉजिट्स हो जाते हैं कुछ, हैं? जी किया? मैंने महसूस किया। महसूस किया? जी। फिर ये सिलीशिया खाओ। नहीं, आपने दी थी दवा तो उससे ठीक हो गया। ठीक हुआ था? हाँ जी, कुछ बढ़िया सन। गम्स के एब्सेसेस बयान कर चुका हूँ। गम्स पे एब्सेस होते हैं। सिलीशिया जब स्टमक को डिस्टर्ब करता है तो उसमें हिकफ्स शुरू हो जाती हैं। जो हिचकी है उसके लिए और कौन सी दवाएं हैं मशहूर जो रोजमर्रा के इस्तेमाल वाली? नहीं। कौन सी? इग्नेशिया, चोटी की दवा जो मैं पूछ रहा हूँ, जो बड़ी मशहूर दवाएं हैं उनमें सबसे पहले इग्नेशिया है, फिर नक्सवामी का भी है, और सिलीशिया के जो स्टमक के क्रॉनिक असरात हैं उनमें हिक्कफ की आदत मिलती है। बाज़ हिक्कफ ऐसी होती है जो बड़ी ज़िद्दी है, ठीक ही नहीं होती, उसको लोग किस तरह ठीक करते हैं आमतौर पर? डरा के हैं? कोई अचानक कोई खबर झूठी बना लेते हैं और उसका फ़ायदा पहुँचा लेते हैं और अपने आप को नुकसान पहुँचा लेते हैं। नौजिया, वॉमिटिंग भी इसके उसमें होती है, जिसका मतलब है कि इसके इन्फेक्शन किसी किस्म की कोई है अंदर। स्टमक के साथ जब वॉमिटिंग भी हो, नौजिया, हिकफ, और फिर लिवर के असरात भी ज़ाहिर होते हैं, बाइल वगैरह आता है, तो मानो तो सारा एरिया कुछ इन्फ्लेम्ड है, कुछ इन्फेक्शन है वहाँ। गर्म फूड से नफ़रत है, नफ़रत तो नहीं मगर अमूमन नापसंद करता है और ठंडे को चाहता है। अब ये अजनबी बात है, अगर मैंने बताई होती तो आपको ज़रूर याद होती, क्योंकि सिलीशिया बहुत ठंडे मिजाज का मरीज़ होता है, सख्त सर्दी महसूस करता है, उसके बावजूद गर्म खाना बुरा लगता है और बहुत ठंडी चीज़ अच्छी लगती है, समझे? लेकिन ये होता है जब कोई मैदे वगैरह में इसकी कोई इन्फेक्शन मौजूद हो। मरीज़ की मुस्तकिल अलामत ये नहीं है, बल्कि लिखा होता है, किताबों में लिखा होगा समटाइम्स इट हैपन्स। वाई समटाइम्स? जब इन्फेक्शन किसी और उज़्व में हो तो ये नहीं होता, उस वक्त नॉर्मल बिहेवियर है, लेकिन जब मैदे और एलिमेंट्री कैनाल से ताल्लुक़ हो उसमें ये अलामत पैदा हो जाती है। फिर यही तरह लिखा हुआ है समटाइम्स डिसाइडेड अवर्शन टू मीट। असल में सिलीशिया को याद रखना चाहिए, मैंने पहले भी बताया था कि जब इन्फेक्शन के नतीजे में कुछ बुखार वगैरह पैदा हो जाए तो फिर इसकी अलामत पल्स्टिला से बहुत मिलती है। पहले आपको बता चुका हूँ, हाथ पाँव जल रहे होते हैं सिलीशिया में, इंसान समझता है पल्स्टिला का केस है। शुरू में कई मरीजों के मुताबिक मुझसे गलती होती थी और वो बेचारे फिर एलोपैथी के सपुर्द करने पड़ते थे। जब मुझे समझ आ गई इस बात की तो उसके बाद सिलीशिया काम करती थी, बज़ाहिर पल्स्टिला की अलामतें थी, समझ गए? तो इसका भी दरअसल उसी से ताल्लुक़ लगता है, इन्फेक्शन से हो सकता है, दूसरी जगह इन्फेक्शन में भी हो असर यही, क्योंकि पल्स्टिला गर्म चीज़ से घबराती है और ठंडी को पसंद करती है। कोल्ड चीज़ें पसंद करने के बावजूद इसकी ट्रैकिया वगैरह में जो इन्फ्लेमेशन हो या खांसी हो, कहीं इन्फ्लेमेशन सांस की नाली में हो, उससे तकलीफ बढ़ जाती है ठंडे पानी से। हमेशा ठंडा पानी रिलीफ नहीं कर देता बल्कि तकलीफ बढ़ाता है, उसके बावजूद ख्वाहिश है। मैंने बच्चे देखे हैं जो सिलीशिया केसेस के, जो बर्फ़ के टुकड़े पानी में डाल के भर के, तो वो
तकरीबन बर्फ का पिघला हुआ पानी पीते हैं और माँ इस पे बड़ी परेशान होती हैं। ये अंदर से एक भड़की लग जाती है, वो ये पसंद करते हैं। फास्फोरस में भी इस किस्म की भड़की लगा करती है।